तो दोस्तों, कल गर्मी की वजह से मॉडल्टी हो गई थी, इसलिए आज पूरे फार्म में खोदी दी जा रही है और पूरे फार्म को गीला किया जाएगा आज। इससे रुक सकती है मॉडल्टी ऐसे करने से। और ऊपर अभी चल चुके हैं फुहारे वगैरह, और देखते हैं। अभी तो बच्चे आराम से बैठे हैं। अब देखते हैं आज दोपहर का क्या रिज़ल्ट रहता है, तो मैं आपको शाम को बताता हूँ दोपहर का रिज़ल्ट।